मोहतरम सामईन, आप सुन रहे हैं MS अरशद बिलाली का नया और तरोताज़ा कलाम। प्लीज़ MS अरशद चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी दबाएं। मोहब्बत के साथ बोलिए सुभान अल्लाह। कि जिंदगी दी है तो जीने का करीना दे दे मेरे मौला, मुझे रहने को मदीना दे दे। जिंदगी दी है तो जीने का करीना दे दे मेरे मौला, मुझे रहने को मदीना दे दे। और इतने जन्नत न वाला बाज चमे ही देना, हमको दो बूंद मोहम्मद का पसीना दे दे। हमको दो बूंद मोहम्मद का पसीना दे दे। जिंदगी दी है तो जीने का करीना दे दे। और बीमार जिंदगी है दवा मांग रही है, ये रोह मदीने की हवा मांग रही है। अरे जिंदगी दी है तो जीने का करीना दे दे मेरे मौला, मुझे रहने को मदीना दे दे। और बीमार जिंदगी है दवा मांग रही है, अरे ये रोह मदीने की दवा मांग रही है। और ऐ मालिक तुम्हें कोई रात अता कर, अरे ये फातिमा रो रो के दुआ मांग रही है। अब जितने लोग आला हजरत से मोहब्बत करते हैं वो आला हजरत के नाम पर बोले सुभान अल्लाह। कि नेमतें पाते तजी समते बोती शान गया। नेमतें पाते तजी समते बोती शान गया। नेमतें पाता, हर नेमतें पाता तजी समते बोती शान गया। नेमतें पाता तजी समते बोती शान गया। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि और मोहब्बत के साथ बोलिए सुभान अल्लाह। जो कुछ पेश करना हो चुपके से आके पेश करो। नेमतें बात तेरी समत बोली शान गया। नेमतें बात तेरी समत बोली शान गया। नेमतें बात साथी
मदनी मदरसा तालीमुल कुरान शायर इस्लाम गुलाम जिलानी साहिबुल्लाह अब जितने लोग मदीना शरीफ की तमन्ना रखते हैं वो मदीना शरीफ के नाम पर बोलिए सुभान अल्लाह।